दुनिया की सबसे इफेक्टिव रेमेडी एक बार लगा लोगे तो सब कुछ भूल जाओगे। बाल बहुत लंबे, घने और मजबूत हो जाएंगे, खींचने पर भी नहीं टूटेंगे। इसको बनाने के लिए आपको लेना है 2 चम्मच मेथी दाना और इसको पानी में डालकर रात भर के लिए भिगोकर रख दे। फिर ताजा एलोवेरा लेकर उसका गूदा निकालकर इसको ग्राइंड कर ले। उसके बाद इसको कटोरी में छान ले। फिर इसमें मेथी दाना का पानी ऐड कर दे। उसके बाद इसको किसी स्प्रे बोतल में डालकर रख लीजिए और जब भी आपको सिर धोना हो उससे आधा 1 घंटा पहले अपने बालों पर इसका स्प्रे करें। बालों की सारी समस्या जड़ से खत्म हो जाए। ये बहुत ही असरदार स्प्रे है। वीडियो अपने दोस्तों को भी शेयर कर दो और हमें फॉलो कर लो।